मोटे तू मेरी बात कब तक नहीं सुनेगा? सुन लेना, गुस्सा हो रखा है। अरे मोटे तू तो मेरे बाबू है यार, मान ले। तू नहीं मानेगा, ये ले पी ले अब तू। अरे चंपा तूने तो दिल खुश कर दिया, मैं तो तुझे चुड़ैल समझता था। इसके लिए तो मैं गाड़ी भी चला लूंगा। अब तुम गाड़ी मत चलाओ, तुम ये थैली पकड़ो। अरे चंपा तू तो आज सोने पे सुहागा कर रही है, आज तो मैं प्लेट पे पलेट हो गया। चल मेरी जान। मुझे नहीं पता था चंपा तुम मुझसे इतना प्यार करती है। चल मस्का बाद में लगा, पहले हेलमेट लगा ले। मेरी सारी बातें मानूंगा। अरे यार ये कहीं सपना तो नहीं है। आप लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट करो।